नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल यूपीपीसीएल पर। आज यूपीपीसीएल की ऑफिशियल साइट पर टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड गाइडलाइंस आई है और उसके बारे में आज बात करेंगे। गाइडलाइंस की पीडीएफ आप डाउनलोड कैसे करेंगे? आप यूपीपीसीएल की ऑफिशियल साइट पर जाएंगे, वहाँ से वैकेंसी और पर क्लिक करेंगे। वहाँ पर एक एडमिट कार्ड डाउनलोड की लिंक होगी, स्टेनोग्राफर और एपीएस की। उस पर क्लिक करने के बाद व्यू पर क्लिक करने के बाद वहाँ पर आपको एक गाइडलाइंस से रिलेटेड लिंक होगी, एक गाइडलाइंस के रिलेटेड होगी और एक एडमिट कार्ड से रिलेटेड होगी। तो गाइडलाइंस वाली पर आप क्लिक करेंगे तो वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए, क्या बताया गया पीडीएफ में, किस तरीके से टाइपिंग होगी। वहाँ पर जाएंगे आप, जब जैसे भी टाइपिंग होगी तो सबसे पहला स्टेप है, फॉन्ट मिलेगा आपको हिंदी में कुर्तीदेव। स्टेप 1, ऑन डेस्कटॉप डबल क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का आइकन दिखाई देगा, ये वाला। उसके बाद सेकंड स्टेप ये है कि आफ्टर डबल क्लिक ऑन ईएस टाइपिंग टेस्ट द लॉग ऑन विंडोज ओपन्स। सेकंड डबल क्लिक करने पर आपको इस तरह के लॉगिन आईडी के बारे में आपको इस तरीके से शो करेगा। आप इसमें आपको नाम डालना पड़ेगा, अपना रोल नंबर और बैच आईडी आपको वहीं पर आपको प्रोवाइड की जाएगी। जैसे यहाँ पर स्टेप 3 में लिखा हुआ है, फिल नेम, रोल नंबर एंड अलॉटेड बैच आईडी टू बी इन्फॉर्म इन एग्जामिनेशन हॉल ओनली। बैच आईडी आपको एग्जामिनेशन हॉल में मिल जाएगी। एंड देन क्लिक एंटर बटन, यहाँ पे आपको एंटर बटन दाबना होगा। उसके बाद आपको लॉगिन करना होगा। जैसे आप यहाँ पे लिखा हुआ है, नेम लिखा हुआ है, टेस्ट में लिखा हुआ है, रोल नंबर और बैच आईडी। उसके बाद स्टेप 4 इस तरीके से, द इंस्ट्रक्शन window opens, read and select the declaration that I have read the above given instruction and I agree checkbox, then click the next button। जो भी इंस्ट्रक्शन स्टेप 4 में दे रखे हैं आपको केयरफुली पढ़ना है, क्या क्या लिखा हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। ये नेक्स्ट बटन बना हुआ है, यहाँ पर क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन क्लिक करने के बाद स्टेप 5 में कुछ इस तरह से विंडो ओपन होगी। स्टेप 5 में लगा हुआ, द सेटिंग विंडो ओपन, सेलेक्ट टाइपिंग लैंग्वेज हिंदी एंड देन क्लिक ऑन नेक्स्ट बटन। तो आपको यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड आपको सिलेक्ट करना है, हिंदी पर सिलेक्ट करना है। हिंदी पर सिलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरह से आपको एक्सरसाइज दिखाई देगी, ये आपको टाइप करनी है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट क्लिक करने के बाद स्टेप 6 कुछ इस तरह खुलेगा। स्टेप 6 में लिखा हो, द टाइपिंग टेस्ट विंडो ओपन्स, टाइपिंग टेस्ट की विंडो ओपन हो जाएगी। दिस विंडो कंटेंट्स 2 सेक्शन में विभाजित होगा। अपर 1 कंटेंट टेक्स्ट मैटर एंड लोअर 1 इज ब्लैंक। कैंडिडेट हैव टू टाइप इन दिस सेक्शन। क्लिक ऑन स्टार्ट बटन टू स्टार्ट टेस्ट। यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ आपको मैटर दिखाई देगा और यहाँ नीचे की साइड में आपको टाइप के लिए क्लिक करना होगा। यहाँ से आपकी टाइपिंग, जैसे ही आप क्लिक करोगे आपका टाइम चालू हो जाएगा। ये वाला टाइम लेफ्ट यहाँ पर साइड में दिखाई देगा। यहाँ पर आपका रोल नंबर दिखाई देगा और यहाँ पर आपका नाम दिखाई देगा, सब कुछ दिखाई देगा टाइपिंग टेस्ट में। और जैसे ही आप टाइपिंग शुरू कर देंगे, आपका टाइम अपने ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। और स्टेप 7, टेस्ट स्टार्टेड, स्टार्ट टाइपिंग इन द लोअर सेक्शन आफ्टर 5 मिनट्स, टेस्ट स्टॉप ऑटोमेटिकली एंड प्रिंट बटन इन डिस्प्ले ऑन स्क्रीन। जैसे ही ये स्टेनो के बारे में बातें हो रही हैं, तो स्टेनो का जैसे ही 5 मिनट का टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगा। और प्रिंट बटन पर क्लिक करने के बाद आप प्रिंट बटन इस डिस्प्ले ऑन स्क्रीन पर प्रिंट बटन का एक डिस्प्ले पर सूचित करेगा। वहाँ से आपको उसको मैटर को प्रिंट करना होगा। और उसके बाद आपको स्टेप 8 में, क्लिक ऑन प्रिंट बटन टू प्रिंट टेस्ट इवैल्यूएशन शीट। नोट द डिटेल्स मेंशन्ड अबव इज नॉट एक्सिक्यूटेड एंड ओनली फॉर इंडिकेटिव पर्पज। उसके बाद आपको पहले भी हमने बताया था कि प्रिंट निकालने के बाद आपके सिग्नेचर वगैरह किए जाएंगे। तो कुछ इस तरह से आपकी टाइपिंग होगी। ऐसे ही इंग्लिश की टाइपिंग होगी और आगे भी जो भी कोई नई जानकारी मिलती है आपको हम सूचित करते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और आप हमारे चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करें। जो भी हमारी नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा।